अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू द शॉर्ट्स। मौसम चेक करें, पानी चेक करें, बारिश चेक करें, रश चेक करें, बादल चेक करें और ये खूबसूरत KLCC भी चेक करें और ये परिंदे चेक करें और ये स्कूटी चेक करें और ये देखें जो उन्होंने मज़ेदार किस्म के क्या पेंटिंग सी की हुई है। ये कंस्ट्रक्शन चल रही है यहाँ पे, इसके पीछे कंस्ट्रक्शन चल रही है तो उन्होंने ये लगाया हुआ है ताकि कम से कम एक प्लेजेंट लुक तो दे, बजाय इसके कि सिर्फ एक टिन सादा सा टिन हो कलरलेस, तो उससे ये अच्छा लग रहा है। देखिए कितना खूबसूरत फील हो रहा है। उन्होंने इसमें मज़ेदार किस्म की पेंटिंग की है, दूर से बड़ा मज़ेदार लगता है ये। और क्योंकि जगह इतनी स्पेशल जगह है और ये हाल है। वो स्क्रीन बड़ा ज़बरदस्त स्क्रीन है, ह्यूज स्क्रीन है 3D किस्म का, इस पर चलते रहते हैं मुख्तलिफ़ किस्म के एड्स। तो चले, सी यू इन अनदर व्लॉग, इन अनदर व्लॉग एंड अनदर शॉट। टेक केयर, अस्सलाम वालेकुम।